जब मदीनतुल मुनव्वरा में जलजला आया, आपने जमीन पर पांव मारा और फरमाया, क्या उमर तुझ पर इंसाफ नहीं करता, क्या बात नहीं करता, तू क्यों हिली? और हजरत सैयदना उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला और फिर दूसरी तंबी मदीना वालों को कि उमर ये जानता है कि ये क्यों हिली है, इसलिए कि नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जमीन तब हिलती है, तब जलजला आता है जब गुनाहों की कसरत होती है। अगर दोबारा मदीना में जलजला आया तो उमर मदीना छोड़ के चला जाए। अल्लाह अकबर। क्या उमर अभी तक इंसाफ और उसूल कायम नहीं कर सकता? क्या बात।